स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। होलिका दहन एवं होली की आप सभी को ढेर सारी शुभकामना। ये त्यौहार आपसी भाईचारे, शांतिपूर्ण तरीके और सौहार्दपूर्ण तरीके से मनाएं। यह त्यौहार हमें भाईचारे का बहुत बड़ा संदेश देता है। चाहे हम दुनिया के किसी भी रंग में रंग जाएं, किसी भी भीड़ में खो जाएं, मगर हम एक दूसरे की पहचान ना भूलें, हम गले मिलना ना भूलें, हम अपनी संस्कृति को ना भूलें, बड़ों के पैर छूना ना भूलें। होली केवल खा पी के मस्त रहने एवं रंग लगाने, रंग छोड़ाने तक का नाम नहीं है। होली हमें अच्छे बुरे, सत्य असत्य के बारे में बताने के लिए आती है कि हमारा सत्य असत्य क्या है, सन्मार्ग क्या है, हमारा भाईचारा क्या है, हमारा प्रेम क्या है, ये बताने के लिए होली आती है। जीवन की सार्थकता क्या है, हम मानव के प्रति आपसी प्रेम क्या है, ये सब चीज़ें बताने के लिए हमें होली आती है। और एक बात और, हमारे हिंदू कैलेंडर के अनुसार फाल्गुन मास साल का अंतिम महीना होता है और होली भी हम मनाते हैं शुक्ल पक्ष के पूर्णिमा के दिन, जबकि हमारा ये साल ख़त्म होता है। जब हमारा ये साल पूरी खुशी के साथ ख़त्म हो जाता है, तब हम ये त्यौहार मनाते हैं, एक दूसरे के गले मिलते हैं और अपना भाईचारा दिखाते हैं, प्रेम बढ़ाते हैं, बड़ों के पैर छूते हैं। और होली के ठीक अगले दिन हम अपने नए वर्ष का शुरुआत करते हैं। हमारा संस्कृति ये नहीं, हमारा समाज ये नहीं कि साल जैसे ही चालू हुआ उसी दिन हम जश्न मनाते रहते हैं, मनाने लगते हैं। साल में क्या होगा नहीं होगा ये तनिक नहीं सोचते हैं, जैसे लोग 1 जनवरी मनाते हैं। ये हमारे सभ्यता, ये हमारे समाज से परे है, दूर है। हमारी संस्कृति ये है कि पूरा साल जब अच्छे से ख़त्म होता है, तब हम साल के आखिरी दिन अपना भाईचारा बढ़ाते हैं, एक दूसरे से प्रेम दिखाते हैं, गले मिलते हैं। जो भी अच्छा बुरा किया है उसे भुलाकर हम एक दूसरे के गले मिलते हैं। और मौसम भी एक अजीब बहार लेकर खड़ा होता है। जिस तरफ आप जाइए, जहाँ भी घूमिए, जहाँ भी देखिए, हर एक पेड़ पे नई नई पत्तियाँ आती हैं, पूरा एकदम हरा भरा माहौल होता है। हमारी जो फसलें बोई गई होती है उनमें एक अजब सा रौनक आ जाता है। हमारे द्वारा की गई मेहनत रंग लाती है, तब हम जाके रंग अबीर खेलकर होली मनाते हैं। चलिए प्रस्तुत है कुछ कविता जो मैं आपके समक्ष रखता हूँ। मौसम कैसा होता है, होली कैसी होती है, इसके बारे में। मुखड़ा हुआ अबीर लाज से, मुखड़ा हुआ अबीर लाज से, अंकुर फूटे आस के, जंगल में भी रंग बरसे हैं, दहके फूल पलाश के। यह मौसम की वर्णन है। मादकता में डाल आम की, झुककर होई विभोर। मादकता में डाल आम की, झुककर हुई विभोर। कोयल लिखती प्रेम की पाती, बाँचे मादक मोर। खुशबू गाती गीत प्यार के, भंवरों की गुंजार है। सरसों ने भी ली अंगड़ाई, पोर पोर में प्यार है। मौसम पर मादकता छाई, किसको अपना होश है। मौसम पर मादकता छाई, किसको अपना होश है। धरती डूबी है मस्ती में, फागुन का यह जोश है। इस प्रकार का मौसम होता है हमारा। चारों तरफ खुशी का माहौल होता है, चारों तरफ मौसम रंग बिरंगी नज़ारा देखने को मिलता है। पेड़ों पर, पेड़ों से लेकर धरती तक मौसम में भी खुशहाली छाई रहती है। एक अजब सा मौसम में खुशबू होता है, एक अजब सा हवाओं में खुशबू होता है, एक अजब सा बहार होता है।
और होली किस लिए आती है, हमें होली में क्या करना चाहिए, होली को कैसे मनाना चाहिए। चाहे वो कोई भी त्यौहार हो, किसी न किसी संदेश को लेकर हमारे लिए आता है। हमारे जीवन में किस तरह का प्रयत्न करना है, किस तरह का संघर्ष करना है, क्या उचित है क्या अनुचित है। किसी भी त्यौहार में कुछ न कुछ हमें संदेश जरूर देखने को मिलता है। और जो कि होली है, होली में हिंदी माँ के एक बहुत ही बड़े बेटे हरिवंश राय बच्चन जी का लिखा हुआ एक कविता है जो मैं आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। यह मिट्टी की चतुराई है, रूप अलग और रंग अलग। यह मिट्टी की चतुराई है, रूप अलग और रंग अलग। भाव विचार तरंग अलग है, ढाल अलग है, ढंग अलग है। आज़ादी है जिसको चाहें उससे बर लो, आज़ादी है जिसको चाहो उससे बर लो। होली है तो आज अपरिचित से भी परिचय कर लो। होली है तो जो अपरिचित है, जिसे हम नहीं जानते हैं, होली के बहाने उससे भी परिचय कर लें। आगे है, निकट हुए तो बनो निकटतर, निकट हुए तो बनो निकटतर और निकट भी जाओ। निकट हुए तो निकटतर बनो और निकट से भी नज़दीक चले जाओ। रूढ़ी रीति के नीति में शासन से मत घबराओ। निकट हुए तो बनो निकटतर और भी निकट जाओ। रूढ़ी रीति और नीति के शासन से मत घबराओ। आज नहीं बरजेगा कोई मंचा ही कर लो, आज नहीं बरजेगा कोई। बरजेगा मतलब कि कोई मना नहीं करेगा आपको। आज नहीं बरजेगा कोई मंचा ही कर लो। होली है तो आज मित्र को पलकों में धर लो। प्रेम चिरंतर मूल जगत का, बैर घृणा भूले क्षण की। भूल चूक लेनी देनी में सदा सफलता जीवन की। सफलता की जीवन यही है, सफलता का मूल मंत्र यही है कि भूल चूक लेनी देनी, यानी कि जो भी हम गलतियां करते हैं एक दूसरे के प्रति, उससे भूलकर जीना ही हमारे लिए उचित है। तब हमारा प्रेम आगे बढ़ सकता है और हम प्रेम को बढ़ावा दे सकते हैं। जब हम एक दूसरे के गलतियों को भूल जाएंगे, उसे माफ़ करेंगे, चाहे जो भी हम गलती करते हैं उसे हम स्वीकार करने की क्षमता अगर हमारे अंदर आ जाएगी कि हमने ये गलती की है, हम उसे स्वीकार कर रहे हैं, टालेंगे नहीं, तो हमारा जो प्रेम है वो और बढ़ता चला जाएगा, कभी घटेगा नहीं। जो हो गया वीराना उसको भी अपना कर लो, जो हो गया वीराना उसको भी फिर अपना कर लो। होली है तो आज शत्रु को बाहों में भर लो। ये कितना बड़ा संदेश है कि होली है तो शत्रु को भी, अपने दुश्मन को भी बाहों में भर लो। ये होली हमें संदेश लेके आती है, ये होली हमें सिखाती है, ये होली हमें बताती है। होली है तो आज अपरिचित से परिचय कर लो। होली है तो आज मित्र को पलकों में धर लो। भूल सूल से भरे वर्ष के बैर विरोधों को, भूल सूल से भरे वर्ष के बैर विरोधों को। होली है तो आज शत्रु को भी बाहों में भर लो। जो ये आपका वर्ष कांटों भरा रहा, दिक्कत भरा रहा, समस्या भरा रहा, कोई आपके प्रति अनुचित भी किया है, तो उसे भूल जाओ और उसे अपने बाहों में भर लो। इसलिए होली आती है, इसलिए हम होली मनाते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि ये कविता आपको ज़रूर अच्छा लगेगा। आप हमें कमेंट करके बताइए कि हमारा यह प्रयास कैसा लग रहा है और ये कविता कैसा लगा। और इस वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। और होली को सौहार्दपूर्ण तरीके से आपसी भाईचारे के साथ मनाएं, किसी के साथ कोई भी अनहोनी ना हो। और सबके स्वास्थ्य के प्रति मैं भगवान से कामना करता हूं कि भगवान आप सभी को स्वस्थ रखें और सभी के खुशियों के प्रति आप एक अलग नज़रिया रखें। अगर आपके आसपास में कोई सहयोग करने लायक दिखे, कोई गरीब दिखे जो इस त्यौहार में, इस होली में
दिक्कत में हो तो आप उसे ज़रूर उसकी सहायता करिए, उसका सहयोग करिए। इससे आपका त्यौहार और भी बड़ा हो जाएगा और सबको एक साथ लेकर चलिए। मैं यही आपसे कामना करता हूँ और ये आपसे आशा रखता हूँ। तो आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए अपने परिवार के साथ।